पहले ही वार्निंग दे रहा हूँ, ये रेसिपी देख के तो मैं पक्का भूख लगने वाली है। अच्छी लगे तो सेव कर लेना। तो करना ये है कि लेंगे बेसिल, रोस्टेड वॉलनट, गार्लिक, सॉल्ट, ऑलिव ऑयल एंड ग्राइंड करके पेस्टो रेडी कर लेंगे। अब एक पैन में हीट करो ऑलिव ऑयल एंड बटर, डालो अनियंस एंड फिर मशरूम्स, ब्राउन होने तक सौते करो एंड डालो चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो एंड ब्लैक पेपर। टोस्ट पे लगाएंगे चीज स्प्रेड, पेस्टो, सौते अनियन एंड मशरूम, चीज श्रद्धा अनुसार एंड कैफे जैसा अनियन एंड मशरूम पेस्टो चीज टोस्ट रेडी है। मशरूम, चीज एंड पेस्टो, क्या कॉम्बिनेशन है भाई, दिस इज सो गुड। वेल डन देवव्रत।